أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ ہود کی دو آیات کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 50 اور 51. سورہ ہود میں 6 رسولوں کا تذکرہ ہے، نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، پھر ابراہیم علیہ السلام، لوط علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور شعیب علیہ السلام. تو سمجھیے کہ 7 رسولوں کا تذکرہ ہے. تو ایک کل ہم لوگ پڑھ چکے تھے نوح علیہ السلام کے بارے میں، اب جو ہے درمیان میں 4 رسولوں کا جو ہے مختصر ہے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور عاد کی طرف انہی کے بھائی ہود کو ہم نے مبوس کیا. قالا، وہ آئے جب تو انہوں نے کہا، یا قوم، اے میری قوم کے لوگو، اعبدوا اللہ، عبادت کرو اللہ کی، ما لکم من الہ غیرہ، تم لوگوں کے لیے نہیں ہے کوئی الہ اس کے علاوہ، یعنی وہی الہ برحق ہے، معبود حقیقی ہے، تو اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. ان انتم الا مفترون، تم لوگ نہیں ہو مگر یہ کہ تم لوگ جو بھی کچھ کر رہے ہو وہ گڑھ کے لائے ہوئے ہو. یا قوم لا اسلکم علیہم اجرا، اے میری قوم کے لوگوں، میں تم لوگوں سے کوئی اجر نہیں مانگتا اس پر، یعنی جو میں دعوت پیش کرتا ہوں تو اس سے جو ہے میں کوئی سیلری وغیرہ کا تقاضا نہیں کرتا ہوں. ان اجریہ الا علی الذی فطرنی، میرا اجر نہیں ہے مگر اس ذات پر جس نے مجھے پیدا کیا ہے. افلا تعقلون، تو کیا تم لوگ عقل سے کام نہیں لیتے کہ اگر کوئی بندہ ہے، کوئی جادوگر ہے، کوئی ساحر ہے، کوئی کاہن ہے، تو وہ جو ہے اپنا کرتب دکھانے کے بعد جو ہے پھر ڈیمانڈ کرتا ہے، چاہے وہ بائی فورس کرتا ہے یا ریکویسٹ کے طور پر کرتا ہے، لیکن کرتا ضرور ہے. اور ہم سال ہاں سال سے جو ہے تم کو دعوت دے رہے ہیں لیکن اس کے بدلے میں کوئی اجر نہیں مانگتے ہیں. تو یہ جو ہے بہت بڑی دلیل ہے کہ ہماری جو ہے دعوت بے لوس ہے. وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اے میری قوم کے لوگوں، استغفار کرو اپنے رب سے، یعنی اپنے رب سے مغفرت چاہو. ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، اور پھر اسی کے جناب میں پلٹ جاؤں. تو کیا ہوگا؟ یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، تو وہ تم پر جو ہے خوب خوب بارش برسائے گا. وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، اب وہ تمہاری موجودہ قوت میں مزید قوت کا اضافہ کر دے گا، یعنی خوب خوب بارش برسائے گا تو اس سے فصلیں وغیرہ خوب جو ہوں گی، تو کھانے پینے کا جو ہے سامان وافر ہو جائے گا، خوشحالی آ جائے گی. اب پھر قوت نفری میں بھی اضافہ ہوگا. آپ جانتے ہیں کہ جو ہے خوراک کی کمی رہتی ہے تو بچے وغیرہ جو ہے ڈیولپ نہیں ہو پاتے، کمزور رہ جاتے ہیں، لیکن جہاں جو ہے خوراک کی کمی نہیں ہے تو وہاں جو ہے بچے اچھے سے ڈیولپ ہوتے ہیں، صحت بھی بنتی ہے. تو یہ دونوں چیز ہوگا اسی بارش سے. ولا تتولوا مجرمین، اور تم لوگ منہ مت پھیرو مجرم بن کر کے. قالوا یا ہود ما جئتنا ببینت وما نحن بتارکی آلہتنا، تو ان لوگوں نے جواب دیا کہ اے ہود، تم ہمارے پاس کوئی دلیل لے کر کے نہیں آئے ہو کہ تم کو اللہ نے رسول بنایا ہے، اس کے لیے کوئی ثبوت نہیں لے کر کے آئے ہو، کوئی معجزہ وغیرہ لے کر کے آؤ. وَمَا نَحْنُ بِتَارِكِ آلِهَتِنَا عَنْ قَوْلِكَ، اور ہم جو ہے اپنے آلہا کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. عَنْ قَوْلِكَ، سوائے صرف تمہارے کہنے پہ، یعنی تم کہہ دیے غلط تو غلط، تو ایسا بھی نہیں ہوگا. وَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ، اور ہم تمہاری بات ماننے والے نہیں، بلکہ اِنَّ قُولُ إِلَّا تَرَاكَ بَعْضَ آلِهَتِنَا بِسُوء،
हम तो बस यही कहते हैं कि हमारे इलाके बास का जो है तुमको छूत लग गया है, या उसने गुस्से में आकर के तुमको कुछ जो है मुसीबत डाल दिया है, तो जिसके वजह से तुम जो है बहकी बहकी बातें कर रहे हो। قال اني اشهد الله, तो इनको गुस्सा आया, इन्होंने कहा कि बेशक मैं गवाह बनाता हूँ अल्लाह को, अब वशदु और तुम लोग भी गवाह हो जाओ कि अन्नी बरी मिम्मा तुशकून, कि बेशक मैं बरात का ऐलान करता हूँ उन तमाम चीज़ों से जिसको तुम लोग शरीक ठहराते हो। कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैं किसी को नहीं मानता। मिन दूनी, उसके अलावा यानी अल्लाह के अलावा, फ़कीदूनी जमीयन, तुम सब के सब मिलकर के चालें चलो हमारे खिलाफ। सुम्मा ला तुनज़रून, फिर हमें मोहलत भी ना दो, जो करना कर लो। इन्नी तवक्कल तो अल्लाह, बेशक मैंने भरोसा किया है अल्लाह पर, रब्बी व रब्बकुम, जो मेरा भी रब है और तुम सब का भी रब है। मा मिन दाब्बतिन इल्ला हुवा आखिज़ुम बिनासियतिहा, नहीं है कोई जानदार मगर ये कि वो पकड़े हुए है उसके पेशानी से, यानी कोई भी जानदार ऐसी नहीं है जो अल्लाह ताला के कब्ज़े कुदरत से बाहर हो। हर एक की पेशानी जो है वो समझिए अल्लाह ताला के हाथ में है। इन रब्बी आला सिरात मुस्तकीम, बेशक मेरा रब जो है वो सिरात मुस्तकीम पर है, यानी सिरात मुस्तकीम पर है कि यानी तुम लोग सिरात मुस्तकीम पर चलोगे तो रब को पालोगे। फ़ैन तवल्लव, बस अगर ये लोग मुंह मोड़ लेते हैं तो फ़कद अबल, अगर तुम लोग मुंह मोड़ लेते हो तो फ़कद अबलग तुकुम, तो बस हमने तो तुमको पहुंचा दिया। मा उर्सिल तो बी अलैकुम, उस चीज़ को जिसको मैं दे करके भेजा गया तुम्हारे तरफ, जो तुम्हारा मैसेज था तुम्हारे रब की तरफ से, वो मैं तुम्हारे तरफ डिलीवर कर दिया। वयस्तखलफ रब्बी कौमन गैरकुम, अब मेरा रब वो बदल देगा एक ऐसी कौम से जो तुम्हारे अलावा होगी, यानी तुम बात नहीं मानोगे तो अल्लाह ताला तुमको फिना कर देगा और तुम्हारी जगह पर कोई दूसरी कौम को आबाद कर देगा। अवला तजुर्रू नहु शैया, और तुम उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकोगे। इन्ना रब्बी आला कुल्ल शैइन हफीज़, बेशक मेरा रब हर चीज़ पर जो है निगरान है। अब इसके बाद ये समझिए कि ये काफ़ी लंबा अरसा चला होगा, ये तो कंक्लूडिंग बात जो अल्लाह ताला ने जो है वो एक रुकू में समेट दिया। तो अब हुआ क्या लास्ट में, ये अपने तरफ से पहुंचाने पे मुस्तैद थे, कौम जो हठधर्मी पड़ी हुई थी, तो समझौता नहीं हुआ हक को बातिल में, न ये माने न वो माने, तब लास्ट में अजाब आना था। तो वलम्मा जामरुना, तो जब हमारा फैसला आ गया यानी अजाब का फैसला आ गया, तो क्या हो, उससे पहले नज्जैना हूदन, तो हमने बचाया हूद को, वल्लदीना आमनु माहू, और उन लोगों को जो ईमान लाए उनके साथ, बिरहमत मिन्ना, अपने रहमत खुसूसी से। कैसे रहमत खुसूसी से बचाए, कि हिजरत का ऑर्डर पहले ही दे दिए कि आप लोग इस एरिया को एक एक करके खाली कर दीजिए जो लोग भी ईमान वाले हैं, और जब एक एक करके खाली हो गए तब फिर उस पर अजाब आया। तो इन पर अजाब जो आया है ये समझिए 7 रातें और 8 दिन तक मुसलसल जो है वो हवा चलती रही। तो जब हमारा फ़ैसला आ गया तो हमने बचाया हूद को और उन लोगों को जो ईमान लाए थे उनके साथ अपनी रहमत खुसूसी से, वनज्जैनाहुम मिन अज़ाबिन गलीज़, और हमने उन्हें बचाया एक गाढ़े अजाब से। तो वतिल्का आद, तो ये थे आद की कौम, जहदु बिआयात रब्बिहिम, जिन्होंने अपने रब के आयात का इनकार किया, वासव रुसुलहु, और उन्होंने नाफरमानी की उसके रसूलों की, वत्तबाउ अमरा कुल्ले जब्बारिन अनीद, और पैरवी की हर सरकश और हक से इनाद रखने वाले के हुक्म की, यानी उसको जो है किसकी पैरवी करनी चाहिए थे, रब के मैसेंजर की, लेकिन उसने पैरवी की जो सरकश था, जो हक का दुश्मन था, उसके
बात मानता था। तो यहाँ पर एक लफ्ज़ देखेंगे कि ये आद है जिन्होंने अपने रब के आयात के इनकार किए और उन्होंने अपने रसूलों की नाफरमानी की। रसूल जो है सिंगुलर है और रसूल जो है वो प्लुरल है। तो यहाँ पर रसूल है, जमा है। हूद अलैहिस्सलाम तो अकेले थे तो उसके लिए जमा का सिग़ा क्यों आया? तो यहीं से वो इशारा मिलता है कि नूह अलैहिस्सलाम के बाद जो है जो तीन बेटे उनके वजूद में आए तो उनसे नस्ल चली होगी। नस्ल चलने के बाद जो है ठीक ठाक मामला हो गया होगा, सब लोग समझ गए होंगे कि भाई तौहीद से गड़बड़ी करेंगे तो फिर अजाब की जद में आएंगे। लेकिन कुछ एक दो नस्ल गुजरने के बाद जो है गड़बड़ी शुरू हुई, गड़बड़ी शुरू हुई। तो उसी में से एक कौम जो है एक कोई आदमी रहा होगा जिसका नाम आद रखा गया होगा। अब वो बड़ा होकर के उसके नाम पर कबीला वजूद में आ गया होगा। अब वो कबीला जो है वो करप्शन की तरफ मायल हो गया होगा। तो जब करप्शन की तरफ मायल हुआ होगा तो अल्लाह तबारक व ताला नेक लोगों को उठाया होगा कि समझाओ। नेक लोगों से जब बात नहीं बनी होगी तो अल्लाह ताला फिर कुछ नेक लोगों को नबूवत का दर्जा दे दिए होंगे कि आप लोग समझाइए। लेकिन नबी लोगों की बात को भी लोग इनकार कर दिए, तब ऐसा लगा कि जो है इन लोगों को ख़त्म कर दिया जाए। तो फिर अल्लाह ताला की सुन्नत यह है कि फ़ाइनल अजाब से पहले फिर एक मरतबा और जो है कोई अजीम रसूल को भेज दिया जाता है ताकि पूरी इत्माम हुज्जत कंप्लीट हो जाए, वरना ये ना कहे कि हम लोग गफलत में थे लेकिन हम पर अजाब आ गया। तो ये जो है दो रसूलों के बीच में जो है फिर छोटे छोटे नबी आते हैं, वो भी समझाते हैं लेकिन उनकी बात तो बिल्कुल ऐसे ही साइड कर देते। तब फिर अजीम रसूल वार्निंग के साथ आते हैं कि हमको नहीं मानोगे तो फिर तो निस्तो नाबूद कर दे जाओगे, हम नबी नहीं हम रसूल हैं। तो यहाँ पर जो रसूल है लेकिन जो जमा वाले जितने भी रसूल हैं वो नबी के माने में हैं। तो इस लिहाज से जो है वो हमेशा जो है पहले ज़माने में तो हमेशा ही नबी तो हमेशा मौजूद रहते थे, फिर आखिरी जो है फाइनल डिसीज़न के लिए जो है वो रसूल को भेजा जाता था। तो वो ये है तो व उत बेऊफ़ी हाज दुनिया लानतम व यौमल क़्याम। तो इस दुनिया में भी उन पर लानत कर दी गई, मुसल्लत कर दी गई, व यौमल क़्याम और क़्यामत के दिन भी। तो दुनिया में भी ऐसी लानत कर दी गई है कि दुश्मन भी जो है ना उनका नाम सही से नहीं लेता, वरना जो है कुरैश वाले चिढ़ाने के लिए अपने बच्चों का नाम आद रख देते कि भाई हम आद कबीले के हैं, फिरौन कबीले के हैं, कोई रखता? आज भी गैर मुस्लिम अबू जहल नाम नहीं रखता। ये सब नाम गाली बन गए, मतलब जो है कोई बहुत ज़्यादा जो है सरकश का फिरौन है ये, अबू जहल जैसा है। तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि इसका जो है ऐसा मैं मुसल्लत कर दिया लानत कि हक का दुश्मन भी जो है ना उनको अपनाने के लिए तैयार नहीं है। काफिरों में भी किसी का नाम फिरौन नहीं मिलेगा, किसी का नाम नमरूद नहीं मिलेगा, किसी का नाम अबू जहल नहीं मिलेगा। तो ये जो है दुनिया में भी सबूत है, वरना जो चुड़ाने के लिए तो रख ही सकते ना। तो दुनिया में भी इन पर लानत कर दी गई और क़्यामत में तो इन पर लानत है। अला इन आदन कफरू रब्बहुम, तो आगाह हो जाओ बेशक आद ने जो है कुफ्र किया अपने रब का। अला बुअदन लिआद, तो आगाह हो जाओ फिटकार है आद के लिए कौम हूद, जो हूद अलैहिस्सलाम की कौम थी। तो ये जो है एक रुकू मुकम्मल हुआ ये हूद अलैहिस्सलाम के कौम का। अब इनके बाद जो है फिर सारे नाफरमान मर गए, ख़त्म हो गए। अब हूद अलैहिस्सलाम पे जो ईमान लाने वाले साथी लोग थे उनसे आबादी बढ़ी। अब ये पूरी आबादी जो है ये कौम आज जो आबाद थी कहाँ पे? यमन में आबाद थी, हज़र मौत का इलाका कहलाता था। तो ये रेगिस्तान था, तो इसमें जो है अब ये लोग जो है हिजरत करके चले आए, ये समझिए कि हिजर के इलाके में, मदियन के इलाके में, तबूक के पास। वैला समूदा खाहुम सालेहा, तो समूद के तरफ हमने उन्हीं के भाई साले को मबूस किया, यानी उसी में से कोई आदमी जो है उसका नाम समूद रखा गया होगा, वो बड़ा टैलेंटेड रहा होगा तो उसके नाम पर कबीला वजूद में आ गया होगा। और उसमें जब ख़राबी आए तो पहले तो छोटे छोटे नबी आए होंगे, और जब उनसे भी बात नहीं बनी होगी तब आखिरी वार्निंग के तौर पर अल्लाह ताला ने रसूल बनाया। तो उन्हीं में से एक फ़र्द को अल्लाह ताला ने रसाला दे दिया जिनका नाम क्या था? सालेह।
तो वइला समूदा खाहुम सालिहा। قال يا قوم اعبدوا الله, उन्होंने भी कहा मेरी कौम के लोगों इबादत करो अल्लाह की, मालकुम मिन इलाहिन गैरु, जिसके अलावा कोई इलाह नहीं तुम्हारा। हुवा अनशाकुम मिन अल-अर्ज़ वस्तअमरकुम फिया, उसी ने तुम लोगों को जो है ज़मीन से उठाया है और उसी में तुमको आबाद किया है, यानी मिट्टी ही से बनाया गया हो और मिट्टी ही में आबाद किया गया हो। तो फस्तग़फिरू, तो उससे इस्तग़फ़ार करो, यानी अब तक जो शिर्क और बुत परस्ती वगैरह कर रहे थे तो उसका जो है क्या करो, इन इस्तग़फ़ार कर लो, माफ़ी मांग लो। असुम्मा तूबू अले, अब फिर उसी के जनाह में पलट जाओ, रुजू कर लो। इन्ना रब्बी करीब मुजीब, जैसे शौहर बीवी में लड़ाई होती है ना, तो जिससे गलती रहती है तो वो कहता है कि चलो भाई गलती से माफ़ते हैं, सॉरी बोलो, सॉरी कर लिए, आप फिर रुजू हो जाओ, उसी की तरह तुम अट्रैक्ट हो जाओ। इन्ना रब्बी करीब मुजीब, बेशक मेरा रब करीब भी है और दुआओं को सुनता भी है। तो तुम पुकारो उसको माफ़ी के लिए, मग़फ़रत के लिए, तो वो जो है तुम्हारे फ़ौरन बात को दुआ सुन लेगा और फिर जवाब भी दे देगा। क़ालू या सालेह क़द कुंता फ़ीना मरजुअन क़ब्ल हाज़ा, तो उन लोगों ने कहा कि ऐ साले, क़द कुंता फ़ीना मरजुअन, इससे पहले तुम हमारे या दरमियान बहुत ही उम्मीदों का मरकज़ थे, तुम बचपन से बहुत टैलेंटेड थे, हम लोगों को बड़ी उम्मीदें थे तुमसे, ये लड़का पढ़ लिख करके जो है ना ख़ानदान का गांव का नाम रोशन करेगा, और होनहार बिलवर के चिकने चिकने पात, तो सब लोगों को लगता था कि तुम टैलेंटेड हो, साले भी हो, नेक भी हो, ज़हीन भी हो, लेकिन अब जब तुम टाइम आया तो तुम जो है कौम ही के जड़ खोदने लगे कि सब गलत, तो ये तो उल्टा हो गया मामला। तो उन्होंने कहा कि ऐ साले, तुम तो इससे पहले हमारे उम्मीदों का मरकज़ थे, हमें तो बहुत ज़्यादा फ़ख्र था तुम्हारे ऊपर। तो अतन हाना अन्नाबद मायाबद आबाना, तो क्या तुम हम लोगों को मना करते हो कि हम लोग इबादत कर रहे हैं उसकी, जिसको हमारे बाप दादा जो है इबादत करते थे उसी से तुम मना करने लगे, ख़ानदान का क्या नाम रोशन करोगे, ख़ानदान को गुमराह साबित कर रहे तुम। वइन्नना लफ़ी शक्की मिम्मा तदूना, और बेशक हम लोगों का शक है उस चीज़ के बारे में जिसके तरह तुम बुला रहे हो, इलैय मरीब, और उसके बारे में हमारे दिलों में भी खलजान है। क़ाल या कौम, तो साले अलैहिस्सलाम ने कहा ऐ मेरी कौम के लोगों, अरअयतुम, ज़रा सोचो तो, इन कुंतु अला बय्यनतिम मिर रब्बी, अगर मैं बय्यना पर था अपने रब की तरफ से, अब बय्यना से मुराद फितरत सलीमा पर था, वातानी मिनु रहमतन, और अल्लाह ताला ने अपने तरफ से मुझे रहमत से भी नवाज़ दिया, यानी वही से, नबुवत से, रिसालत से, तो फमैन सुरनी मिन अल्लाह ना सही, तो पस कौन मेरी मदद करेगा अल्लाह के मुकाबले में अगर मैं उसकी नाफरमानी करूं, ख़ानदान के चक्कर में आकर के, तुम्हारी मोहब्बत में आकर के अगर मैं उसकी नाफरमानी शुरू कर दूं, तो जब अल्लाह ताला नाराज़ होकर पकड़ेगा तो कौन बचाएगा ख़ानदान में से। तो फमा तजीदुननी गैर तकसीर, तो तुम लोग तो हमारे लिए ज़्यादा नहीं करोगे मगर खसारे का, घाटे में हमारा जो है बर्बादी में इजाफा करोगे, तो हम तुम्हारे चक्कर में नहीं आएंगे। तो उन लोगों ने कहा अच्छा ठीक है, बात ये ख़त्म करो, तुमको अल्लाह ने रसूल बनाया है तो वो अल्लाह ताला कुल शैन कदीर है, तो हाँ तो कोई मौजज़ा दिखाओ कि अल्लाह ताला ने जो है तुमको रसूल बनाया है, तुम्हारा कनेक्शन है, तो जो हम कहते हैं वो करके दिखा देंगे। कहा ठीक है बोलो क्या, तो बोले ये पहाड़ है, ये पहाड़ में से गाभन ऊँटनी बरामद करके बताओ, जो इम्पॉसिबल है, गाभन ऊँटनी तो जो है ऊँटनी पैदा हो गई तो ऊँट से, लेकिन ये पहाड़ से जो है, पहाड़ फटे उसमें से गाभन ऊँटनी पैदा हो। तो कहा कि ठीक है मैं दुआ करता हूँ, तो अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया। तो वया कौमे, ऐ मेरी कौम के लोगो, हाज ही नाकतुल्लाह लकुम आयतन, ये अल्लाह की ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए बतौर निशानी है। बतौर निशानी क्या है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तो तुम्हारे डिमांड पे मुझे अल्लाह ने दे दिया है। तो फ़ज़रूहा, तो इसे छोड़ देना, ताकुल फ़ी अर्ज़िल्लाह, ताकि ये अल्लाह की ज़मीन में खाए पिए, वला तमस्सुहा बिसूइन, और इसको बुराई की नीयत से जो छूना मत, फ़याख़ुज़ुकुम अज़ाबुन क़रीब, वरना फ़ौरी अज़ाब तुमको लायक हो जाएगा।
यानी इसको छूना, कोई बच्चा है सहलाने उलाने के लिए छुआ तो कोई मसला नहीं है, ऐसा नहीं कि वो करंट टच है, लेकिन बुराई की नीयत से छुओ के मतलब उसको मारने की नीयत से, तो फिर जो है अजाब आ जाएगा। लेकिन उसमें जो है वो लोग और जगह, यहाँ पर तो बस एक एक रुकू में डिटेल आ रहा है, और जगह है कि वो परेशान हो गया कि ये, और ये अल्लाह की ऊँटनी थी ना, तो इसका जो है चेहरा बहुत भयानक था। तो जब चरने जाता थे या जाती थी गाभन थी, तो कौम की जो ऊँटनी थी ना वो सब भाग जाती थी डर से, तो चरागाह में पहुंची तो वो सब भाग जाती थी, फिर पानी पीने चश्मा पहुंचते तो सब भाग जाते थे डर से, इनका ऐसा खौफनाक बना। तो वो कौम वाले परेशान हो गए कि हमारे तो ऊँट चर ही नहीं पाते, ये तो अकेले ही पूरा पानी पी जाते हैं। तो कहा अच्छा ठीक है, तो कुर्रा अंदाजी कर लो, तो एक दिन तुम्हारे जो है जानवर चरेंगे, आ एक दिन ये चरेगा, एक दिन तुम्हारे जानवर पानी पिएंगे, एक दिन ये पिएंगे। कहाँ ठीक है, लेकिन यह है कि किसी ने कहा कि ये खामखा के जो है बंटवारा, एक दिन पानी स्टोर करना पड़ता है, ये वो, इतना झंझट मोल लेने की क्या ज़रूरत है, कोई है नहीं कि अपने में इसको ख़त्म ही कर देता, मामला ख़त्म। तो एक बदबخت था जिसने कहा कि डेयरिंग क्या कि मैं लाओ कर देता हूँ। तो वो जो है गया और ऊँटनी को कुचे काट दिया, पाँव काट दिया, तो नस कट गया, तो धीरे धीरे मर गया। तो फाकरूहा, तो पस उन उसने क्या किया, उसके कूचे काट दी, पाँव काट दिए। फ़काला, तो फिर बोले कि भाई क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, आप तो बोले थे कि इसको अगर आप ये करोगे तो फौरी अजाब आ जाएगा, कहाँ आया अजाब। तो साले अलैहिस्सलाम ने कहा तमत्तउ फ़ीदारिकुम 3 अय्याम, तुम लोग अपने घरों में मज़े कर लो 3 दिन तक, यानी 3 दिन बाद अजाब आएगा। ज़ालिका वादुन गैर मकज़ूब, ये वादा है, ये झूठा नहीं है, यानी ये होकर रहना है। फलम्मा जा अमरना, तो जब हमारा फ़ैसला आया, यानी हमारा अजाब का ऑर्डर आया, नज्जैना सालिहन, तो हमने बचाया किनको, सालिह अलैहिस्सलाम को, वल्लदीना आमनु माहू, और उन लोगों को जो ईमान लाए थे उनके साथ, बेरहमति मिन्ना, अपने रहमत खसूसी से, यानी हिजरत के ज़रिए से, वमिन खिजी यौमईस, और हम उससे बचाए उस दिन की रसवाई से। इन रब्बका हुवल कवीयुल अज़ीज़, बेशक आपका रब वो बहुत ताकतवर है और ज़बरदस्त है। वाखज़ल्लदीन ज़लमुस्सै है, तो पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था एक चीख में। तो ये जो है कौम समूद जो है अपने आप को जो है टेंशन फ्री समझते थे कि हमको अजाब नहीं आएगा। ये कौम नूह जो है तबाह हुई क्योंकि ये जो है दजला फरात के किनारे बसी हुई थी, तो उस पर जो सैलाब आ गया। अब ये जो है कौम आज जो है ये सहरा में जाके बस गए थे, तो वहाँ तूफान आ गया। हम लोग जो है पहाड़ों के बीच में आ गए हैं, ये हिजर का जो पूरा इलाका है ये पूरा पहाड़ी इलाका था, और ये इन लोगों को जो है सिविल सर्विस में बहुत ज़्यादा जो है महारत हासिल थी। ये लोग जो है सहराओं में जा कर के जो है महल बना लेते थे, अब पहाड़ों को तराश करके घर बना लेते थे। तो सोचते थे कि इधर अजाब आएगा तो इधर भाग जाएंगे, इधर अजाब आएगा तो इधर भाग जाएंगे, अब पहाड़ में तो क्या अजाब आएगा, कोई तूफान आएगा हम तो चले जाएंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा इसमें यूनिक अजाब लाएंगे, एक चीख इतनी तेज़ आए कि जो है जब तक सब मरा नहीं वो चीख ख़त्म नहीं। तो बिजली कड़कती तक देखते कैसे कितना खतरनाक रहता है, हर आदमी कान में उंगली डाल लेता है, तो वो कितना पावर कर रहा होगा उससे अंदाज़ा आप लगा लीजिए। तो वाखज़ल लदीन ज़लमुस्सैहा, तो एक चीख ने जो है ज़ालिमों को पकड़ लिया। फास बहू फी दियार हिम जासमीन, तो वो अपने घरों में औंधे के औंधे पड़े रह गए, यानी वो कड़क से बचने के लिए आदमी जो है उल्टा लेट गया होगा, कान में उंगली डाल लिया होगा, लेकिन वो इतनी तेज़ थी कि वो जब तक सब मरा नहीं तब तक वो ख़त्म नहीं हुआ, तो वो अपने आंधे को आंधे पड़े रह गया। कालम यगनो फीहा, अब फिर इस तरह ख़त्म हो गए गोया कि वो थे ही नहीं वहाँ पर। अला इन्ना समूदा कफरु रब्बहुम, आगाह हो जाओ कि बेशक समूद जिन्होंने अपने रब का इनकार किया। अला बोदल्य समूद, और आगाह हो जाओ फिटकार है समूद के लिए। अब यहाँ से जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम दोनों,
तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कौम के बारे में तो कोई बात नहीं है, असल तो लूत अलैहिस्सलाम के कौम के बारे में। अब वो फरिश्ते जब आ रहे थे लूत अलैहिस्सलाम कौम को सज़ा देने के लिए, तो अल्लाह ताला ने कहा जब जा ही रहे हो तो लगे हाथों एक जो है इब्राहिम को थोड़ा सा गुड न्यूज़ भी दे देना। तो कह के चले ठीक है। तो ये अभी शाम में थे और ये सदूम और अमूरा की बस्ती में वहीं पर थे, इसराइल में अभी दोनों हैं। तो वलकद जात रसुलना इब्राहिम बिलबुशरा, और यकीनन हमारे रसूल आए इब्राहिम के पास बशारत लेकर। रसूल आए यानी फरिश्ते, क्योंकि इंसानों में से भी रसूल बनते हैं और फरिश्तों से में भी रसूल बनते हैं। तो यकीनन हमारे रसूल आए इब्राहिम के पास बशारत लेकर के। तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए हैं और ये कई लोग में थे, कालू सलामा, तो सब लोगों ने जो है सलाम किया, इंसानी शक्ल में आए थे तो सलाम किए। तो काल सलामुन, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी सलाम से जवाब दिए। फमा लबिसा अंजा बिअजलिन हनीस, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम नहीं ठहरे मगर ये कि एक भुना हुआ बछड़ा लेकर के आ गए। बोले सलाम वलाम हुआ, फिर अंदर गए जल्दी से। और तो पहले तो शौक दुकान वकान तो होते नहीं थे कि एक किलो गोश्त ले आओ, चार किलो गोश्त ले आओ, चार मेहमान है तो अब है मेहमान आ गया तो आपको मुर्गा ज़बह करिए या बकरा ज़बह कीजिए या बछड़ा ज़बह कीजिए, आप उसी को दस दिन तक खाते रहिए चलेगा। लेकिन हर आदमी अपना ही मेहमान को अपने ही जानवर ज़बह करता था, तो इस लिहाज से इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए, एक बछड़ा को ज़बह किया, भून भान करके ला करके पेश कर दिया। अब ये सब थे भी बहुत खूबसूरत वगैरह, एकदम जो है जवान थे, यंग थे, तो उन्होंने सोचा कि अच्छा तरह से इनकी ज़ियाफ़त करते हैं, तो बछड़ा ला करके भून करके दे दिए। फलम्मा राय दिया हूँ ला तसलो अलैह नाकिर हूँ, तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा उनके हाथों की तरफ कि वो खाने की तरफ बढ़ नहीं रहे, भाई इतना जो है मरगूब गया है, समझे कि बछड़े की तंदूरी दे दिए भुना हुआ, फिर भी हाथ नहीं बढ़ा रहे, तो ना कह रहा हूँ, तो उन्हें नापसंद हुआ। वाऊ जैसा मीन हम खीफ है, और उसके ताल्लुक से उन्हें डर महसूस हुआ, क्योंकि उस ज़माने में एक रिवायत थी कि चोर डाकुओं में भी इतनी गैरत हमियत थी कि जिसका नमक चख लिए ना तो उसके साथ गद्दारी नहीं करने का, चोरी करेंगे डकैती करेंगे तो बिना नमक खाएंगे, तो गए लूट मार किए चले, अगर किसी का नमक चख लिए तो फिर नमक हरामी हो जाएगी। तो ये तो मतलब वो लोग भी कुछ ना कुछ तो अपना हिस्स को बरकरार रखते हैं ना, फितरत में तो नेकी है, तो उसको मार देगा। जुआड़ी सब जितना रहेगा वो जुआ खेलने को हराम नहीं समझा, गलत नहीं समझा, उसमें कोई बेईमानी कर लिया तो ये असल की बेईमान है। पॉकेट मार भी जो है वो ईमानदारी से शाम में सब लाएगा, जमा करेगा और फिर बांटा जाएगा, सरदार का अपना हिस्सा दे दो, फिर पुलिस को अपना दे दो, और फिर उसमें जो बराबर बराबर बांटो, और उसमें किसी ने 10 रुपया जो चुपके से रख लिया ये बेईमान आदमी। अब भाई तुम जो लाखों रुपये लूट करके लाए हो पॉकेट मार के लेकर गए, ये बेईमानी नहीं है, नहीं नहीं ये तो हमारा प्रोफेशन है। तो फलम्मा ये कालू ला तखफ, तो उन्होंने कहा कि आप डरिए मत, इन्ना और सिलना इला कौम लूत, बेशक हम लोग जो हैं भेजे गए हैं कौम लूत की तरफ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोचे कि कहीं हम पे अटैक ना हो जाए, ये लोग इतने हैं जवान जवान हैं, तो उन्होंने कहा कि आप घबराइए नहीं, हम लोग जो है लूत कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। अब ये जो थोड़ा सा जुगलबंदी हो गई कि वो डरे, फिर उनको जो है तसल्ली दी गई डरिए मत, हम लोग उधर आए हैं और हम लोग भेजे गए यानी फरिश्ते हैं, तो फिर वो फिर जो है नॉर्मल पोजीशन में आए, तो ये थोड़ा सा डर फिर नॉर्मल पोजीशन में, तो बीवी को जो है ना थोड़ा सा हंसने का मौका मिल गया। सारा अलैहि सलाम थी और वो पीछे ही खड़ी रही होंगी, देखेंगे मेहमान आए हैं। तो वमरातु कायमतुन, तो उनकी बीवी जो थी वो खड़ी थी वहीं पर। फज़ाहिकत, तो वो हंस दी कि शौहर के साथ ये मामला हुआ। तो फबशरनाहा बिइसहाक, तो हमने उसे इस खुशखबरी दे दी इसहाक। अब वमी वरा इसहाक याकूब, और इसहाक के पीछे याकूब की भी खुशखबरी दे दी कि आपको बेटा होगा, अब बेटे के से फिर बेटा होगा यानी पोता होगा। अब ये 100 साल क्रॉस कर गई थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम में जो है समझे 100 क्रॉस कर गए थे, क्योंकि 87 साल की उम्र में तो इस्माइल अलैहिस्सलाम हुए,
और उनके 13 साल के बाद ये, तो 100 साल के ये थे, और ये सारा अलैहिस्सलाम भी 80-90 की तरह ही होंगी, तो ये इनसे तो डिक्लेयर हो गया था कि इनसे बच्चा नहीं होना है, तभी तो जो हाजरा अलैहिस्सलाम से शादी की गई थी, तो उनसे अल्लाह ताला ने औलाद दी, तो इनको ये था कि मुझे अल्लाह ताला औलाद नहीं देगा, लेकिन फरिश्ते ने अचानक खुशखबरी दी, आपको बेटा होगा बल्कि पोता भी होगा उससे। कालत या वैलत आलत वाना अजूज़ महाजा बालिशेगा, उन्होंने कही हाय हमारी बदबख्ती, क्या मैं जनूंगी, दरा हाल है कि मेरा अब जो है मैं बूढ़ी हो गई हूँ, अब मेरा ये शौहर जो वो शेख कबीर है, बूढ़ा है। इन्ना हाजा लशीन अजीब, ये तो अजीब बात हो गई, कैसे हो सकता है। कालू अता जबीन मिन अमरिल्लाह, तो फरिश्तों ने भी कहा क्या था आपको ताज्जुब होता अल्लाह के फैसले से। रहमतुल्लाह व बरकातु अलैकुम, अल्लाह की रहमत और उसकी बरकत है आप लोगों पर, अहलल बैत ए घर वालों, इन्नहु हमीदुम मजीद, बेशक वो सतूदा सिफात है और बुजुर्गी वाला है। फलम्मा सहबान इब्राहिम रऊ, तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से डर ख़त्म हो गया कि बिल्कुल वो सेटिस्फाइड हो गए कि ये सब जो हैं ये फरिश्ते हैं और इस तरह की बातें हो रही है, तो नॉर्मल हालत में जब आ गए तो युजादिलुना वजातुल बुशरा, और उनके पास खुशखबरी भी आ गई बेटे की, तो युजादिलुना फी कौम लूत, तो फिर हमसे बहस करने लगा लूत कौम के बारे में। बहस करने से मुराद रिक्वेस्ट करने लगा, कैसे आप जो है उसको हिलाक कर देंगे अगर उसमें जो है 50% नेक लोग होंगे। तो फरिश्तों ने कहा 50% होंगे तो चले कैंसिल, अच्छा फिर 50% ने अगर जो है 50 आदमी हुए तो सपोज, कब फिर 50 भी हो तो फिर कैंसिल, अच्छा 10 आदमी हुए तो, कब 10 भी हुए तो कैंसिल, अच्छा 5 भी हुए तो कैंसिल, अच्छा एक तो होगा नहीं, एक भी हुआ तो कैंसिल, एक भी नहीं, कहा नहीं, तो कहा अच्छा ठीक है जाइए। तो मतलब जो है खूब अपने हिसाब से जितना टाल सकते थे और कुछ किए, लेकिन उधर खैर था ही नहीं, वो कितना करप्ट थे वो अभी देखिए फाइल खुलेंगे अभी। इन्ना इब्राहिम लहलीम अव्वाह मुनीब, बेशक इब्राहिम जो थे वो बहुत तहम्मुल वाले थे, बहुत पलटने वाले थे, बहुत गिरियेजारी करने वाले थे, लिहाजा उनको जो है कौम की तबाही जो है देख ही नहीं जा रहे थे, लिहाजा वो हर एंगल से जो है कन्विंस करना। अब मैं जब बोल रहा हूँ कि वो कह रहे हैं कि नहीं 10 भी होंगे तो कैंसिल, तो वो कैंसिल मतलब खुदा से फिर वही पा करके बोलते थे। तब जो है अल्लाह ताला ने कहा, अब चूँकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े लाडले थे अल्लाह ताला के, तो ये नाज अल्लाह ताला ने बर्दाश्त किया उनका कि चलो कोई बात नहीं है, लेकिन उनको मुतमईन कर दिया कि आप कोई भी एक पॉइंट लाइए जिससे हम आपकी बात रख लें, तो है ही नहीं, जैसे कोई रहता ना कि मैनेजमेंट का कोई बच्चा रहता है वो कहता है इसको पास कर दीजिए, तो खैर कुछ तो लिखा होगा तुमने हम पास करें, गलत भी लिखा रहता तो एक नंबर दे देते, ये तो ब्लैंक कॉपी दे दिया है तो हम क्या दें इसको, बिल्कुल अपनी नौकरी खतरे में तो नहीं डाल सकते ना, तो कम से कम सवाल ही को उतार दिया रहता तब भी कहते चलो आधा नंबर दे दो इसको, ये तो बिल्कुल ही नहीं है, तो इस स्टाइल में जाए तो या इब्राहिम आरिजन हाजा, ए इब्राहिम इससे दरगुजर का मामला कीजिए, ये कौम बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई। इन्नौ का जाम रब्बिक, यकीनी बात है कि आपके रब का फैसला आ चुका है। व इन्नौ मातीम अजाब गैर मरदूद, अब बेशक उन पर वह असाब आएगा जो आप टाला नहीं जाएगा। तो अब ये देखिए ये सब जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास से गुजर करके अब लूत अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, यानी बैतुल्लहम वगैरह से जो है मस्जिद अक्सा के पास से अब आ करके ये लोग सदूम और अमूरा की जो बस्ती है डेड सी के पास वहाँ पर आए। वलम्मा जात रसूलना लूत अनसिया बहिम, तो जब हमारे रसूल आए लूत अलैहिस्सलाम के पास सी अबहिम, तो उन्हें जो है बहुत दुख हुआ, वो समझ गए कि ये मामला गड़बड़ हो गया। वज़ाक़ बिहिम ज़रा, और उनका जी जो है तंगी में पड़ गया। वक़ाल हाज़ा यौम नसीब, और उन्होंने कहा आज बहुत मुश्किल दिन है, क्योंकि ये जो है हमारे गेस्ट आए हैं वो भी इंसानी शक्ल में आए थे, एकदम खूबसूरत नौजवान टीनेज के लड़के की शक्ल में आए थे, तो समझ गए कि आज मुसीबत है। अब इनकी बीवी जो थी वो रिपोर्टिंग जाके दे दी कौम को,
आज बहुत ज़्यादा जो है तुम्हारा मरगूब ग़िज़ा आया है। अब ये किसी तरह छिपाना चाह रहे थे कि अंदर से जल्दी से घर में घुस जा और कौम को पता ही ना चले कि ये नौजवान आए हैं, लड़के आए हैं। लेकिन कौम को जा कर के किसी ने बात लीक कर दी। अब कौम का जो नेचर था तो वो दौड़ी हुई आई। वजाहु कौमो युहरऊन अलैह, तो उनकी कौम उनके पास आई दीवाना वार दौड़ते हुए, जैसे जैसे तालाब वगैरह में मछली नहीं निकल जाती तो सब लोग दौड़ते हैं कि चलो जल्दी जल्दी हम पहले ले लें। वमिन कबलो कानू या मलून सयात, इससे पहले वो लोग बुरा अमल किया करते थे, बुराई करते थे, लिहाजा वो समझे कि बुराई का मौका मिल जाएगा तो दौड़ो। जब वो पूरी कौम जो है दरवाजे पर आगे दौड़ते हुए दीवाना वार, तो किसी तरह इन्होंने जो है लड़के लोगों को अंदर लिए और फिर रोकने की कोशिश किए, लेकिन वो रुकने के लिए तैयार ही नहीं थे। तो उन्होंने कन्विंस भी किया, यहाँ तक इस लेवल तक उनको ये बोले, काल या कौम ऐ मेरी कौम के लोगो, हाउलाई बनाती हुन्ना अथर लकुम, ऐ मेरी कौम के लोगो ये मेरी बेटियाँ हैं जो तुम्हारे लिए ज़्यादा पाकीज़ा हैं। यानी रसूल जो रहता है वो कौम के बमंजिले बाप के मानंद होता है, तो कौम के जो है बेटियाँ हैं तो इनसे निकाह करो, अपनी ख्वाहिश पूरी करो, फितरी रास्ता अल्लाह ताला ने दे दिया है तो तुम जो है गैर फितरी रास्ते की तरफ क्यों जाते हो। तो उन्होंने जो समझाने की भी कोशिश की, फत्तकुल्ला, और अल्लाह ताला को नाराज़ करने से बचो, अवला तुखज़ून फ़ी ज़ैफ़ी, अब मुझे रुसवा ना करो मेरे मेहमान के बीच में। अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद, क्या तुम में से एक भी जो रशीले रशीद नहीं है, एक आदमी भी शरीफ नहीं है। तो यहाँ पर देखे कि एक भी नहीं था, सिर्फ इनकी दो बेटियाँ जो है वो ठीक थी, बीवी भी जो है काफरा थी, वही जाकर के रिपोर्टिंग दे दी थी ना, तो उस पर भी मुसीबत आएगी। अब देखिए इन्होंने जो कितना कन्विंसिंग में कि हाउलाए बनाती हुन्ना अथर लकुम, ये हमारी बेटियाँ हैं, ये तुम्हारे लिए ज़्यादा पाकीज़ा हैं, तो इनसे अपने जो ख्वाहिशात पूरी करो। लेकिन उसके जवाब में क्या कहा, قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق, उन्होंने कहा कि यकीनन आपको खूब मालूम है, अच्छी तरह मालूम है कि ما لنا في بناتك حق, कि हमारे लिए आपकी बेटियों में कोई हक नहीं है। यानी इसका एग्जैक्ट असल तर्जुमा क्या होगा कि हमें आपको खूब मालूम है कि ما لنا, हमारे लिए आपके बच्चियों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, दिलचस्पी नहीं है। वही नकद लतालम व मानुरीत, अब बेशक आपको मालूम है कि हम क्या चाहते हैं। तो ये जो है जो फितरत मस्क हो जाती है तो मतलब दूसरी चीज़ों में मज़ा आ जाता है। قال لو ان لي بكم قوتن, तब दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि काश कि मेरे पास कोई कुव्वत होता तुम्हारे मुकाबला करने के लिए। अब तुम पूरा गांव उठ करके आ गए हो और मैं अकेला हूँ तो कैसे रोक पाऊँगा, तो कोई कुव्वत होती तो मैं जो है ताकत से तुमको रोक देता। अव आवी इला रुकनिन शदीद, या मेरे पास कोई पनागाह होती शदीद तो उससे मैं पनाह ले लेता और उसके लिए मैं महफूज हो जाता। ना ताकत है जो तुमको मार सको और ना कोई किला है जिसमें हम अपने आप को पनाह ले सकें। कालू यालू तो इन्ना रसल रब्बिक, तब जो है फरिश्तों ने कहा कि ऐ लूत अलैहिस्सलाम, इन्ना रसूल रब्बिक, बेशक हम आपके रब के तरफ से पैगंबर हैं, रसूल हैं, हम लोग फरिश्ते हैं, हम लोग लड़के नहीं हैं। लन यसिलु इलैक, ये लोग आप तक नहीं पहुंच पाएंगे, आप टेंशन मत लीजिए। तो हम लोग जिस काम से के लिए आए हैं, इन पे अजाब देने के लिए आए हैं, तो उससे पहले क्या करना है कि आप लोगों को रातों रात हिजरत कर जाना है। फ़असर बेअहलिका बेक़तिम मिन अल्लैल, तो आप जो है रात के एक हिस्से में अपने घर वालों को लेकर के निकल लीजिए। अवला यल्तफित मिनकुम अहदुन, और तुम में से कोई भी जब पीछे मुड़ के ना देखे, इल्लम रातक, सिवाय आपकी बीवी के, वो हिजरत आपके साथ नहीं करेगी, और रात रात निकलिए क्योंकि सुबह सुबह जो है इन पर अजाब आना है। तो अगर लेट करेंगे बैगन बैगेज तैयार करने में तो खुद मुसीबत में आ जाएंगे। इन्नहु मुसीबहा मासाबहुम, बेशक आपकी बीवी को भी वही मुसीबत लायक होनी है जो इस कौम को लायक होनी है। इन्ना मौइदहुम सुबह, और बेशक इनका वादा कि जो टाइम है वो सुबह का वक्त है।
तो अर्ली मॉर्निंग जो इन पर अजाब आना है तो राता राती आज निकल जाए। अलैसा सुबह बे करीब, तो क्या सुबह का वक्त करीब नहीं है? तो अब ये शाम में अगर बात हो रही है तो मुश्किल से कितना 10-12 घंटे की मोहलत मिली थी। तो फलम्मा जा अमरुना, तो जब हमारा फैसला आ गया, ऑर्डर आ गया, जालना आलियहा साफिला, तो हमने बना दिया उस बस्ती के जो है जो ऊपर ऊपर का हिस्सा था उसको नीचे का हिस्सा बना दिया। यानी नीचे से समझिए कि ब्लास्ट हुआ और पूरी बस्ती ऊपर गई और फिर ऊपर से ऐसे नीचे हो गई। तो जो ऊपर का हिस्सा था वो नीचे का हिस्सा बन गया और जो नीचे का हिस्सा था वो ऊपर का हिस्सा हो गया। फिर इतने से काम नहीं हुआ, वाम तरना अलैहा हिजारत मिन सिज्जील, और हमने उन पर जो है संग गिल की पत्थर की बारिश कर दी, मंजूद मसवमतन इंदक, जो निशान ज़दा थे अपने रब के तरफ से, हर एक पर जो है लिखा हुआ था कि कौन सा पत्थर किसको लगना है। वमा ही मिन ज़ालिमीन बबईद, और ये ज़ालिम लोग कोई दूर नहीं हैं। तो ये किन को बताया जा रहा? कुरैश को, कि ये जो है तुम जब शाम का सफ़र करते हो तो तुम जो है इनकी बस्तियों से जाके गुज़रते हो, समूद की बस्ती से गुज़रते हो, लूत की बस्ती से गुज़रते हो, और सबको मालूम है कुछ धुंधले टाइप में किस्से कहानी के तौर पर कि ये लूत अलैहिस्सलाम की कौम थी, यहाँ पर अजाब आया था, यहाँ पर जो है समूद की कौम थी, अजाब आया था। तो पता करो कि क्यों आया था, उनका जुर्म क्या था? तो जुर्म एक ही था कि रसूलों के जो बात नहीं माने थे, तो तुम लोग भी तो वही काम कर रहे हो, तो फिर तुम्हारा भी वही अंजाम होगा। तो इस लिहाज से जो है अब जो है दो रसूल बाकी रह गए हैं, वो इंशाल्लाह कल शुएब अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम।